पुणी प्रचंड शब्द पुणी भय बालेश्वर कचेरी छक निकट में शुणागला प्रचंड शब्द। आज दिन 11:34 समय शुणा जाइथिला प्रचंड शब्द। कौन है कहीं किसी बुझीपारि नथिले। घरे घर बाहर को बाहरी आसते लोके हठात किसी समय कान फटा शब्द शुणा मिलता। तेबे क्यों कारण एत जोर शब्द है ताहा जनापड़ी ना। केवल बालेश्वर नुहे भद्रक केन्दुझर आनंदपुर और सुंदरगढ़ बणाई भी प्रचंड शब्द होता। गत नवेम्बर 23 तारिख में भद्रक जाजपुर और केन्दुझर जिले में एभली शब्द शुणा जाइथिला। सेभली फेब्रुआरी 27 रे बालेश्वर बारिपदार प्रचंड शब्द शुणा मिलता। तेरे हठात एभली प्रचंड शब्द आसुची क्यों आड़ू तार कारण जनापड़ुनी। अधिक सूचना आम बालेश्वर रिपोर्टर आशुतोष मल्लिक जोड़ी होती। आशुतोष ये निहाती लोकों को भयभीत कला भली कथा कारण बारंबार एक प्रकार प्रचंड शब्द आसुची। आज से प्रकार प्रचंड शब्द शुणा मिली लोक मैंने भयभीत होती। देखु आज 11:34 समय जितेबाला आम समस्ते एक न्यूज कवरेज जिते बालेश्वर कचेरी पाखे एक प्रचंड शब्द होता। जो शब्द कि हठात जना पड़ानी कौन घटला किंतु ता पूर्व जो शब्द समस्ते नीरव थे। जो शब्द पर समस्ते भयभीत हो जाते कौटी विस्फोरण है कि ट्रांसफॉर्मर निकट में कौटी ब्लास्ट होगा एभली समस्ते चिंता करते। अंपटे जदि कहवा जेहेतु पाखे चांदीपुर क्षेपणास्त्र परीक्षण केन्द्र अच्छी सेठी किसी घटना घटला कि तेणुक आम समस्ते चारिआडे फोन लगेलु किंतु जदि देखा पूर्व किसी दिन तले गत मसरे एभली एक घटना घटला जोटि कि प्रचंड शब्द थरी उठिला बालेश्वर। आज सामान से भली शब्द अनुभूति होता जहां नहीं लोक मैंने भयभीत करते। कचेरी अंचल जेहेतु आम थिलु एठी लोक मैंने निश्चित भाव कौन होता बोली किसी समय शब्द हो जाते देखला बेलू जदि कहवा बाटी थरिला भली एक प्रकार शब्द अनुभूत होता। लोक मान भितर परस्पर आलोचना होते जे कौन घटना घटी कौन कहीं घटना घटी बारंबार से बाबद जेहेतु कौन सरकार पक्ष हो कि जेहेतु पाखे क्षेपणास्त्र परीक्षण केन्द्र हो कौन प्रकार जेहेतु सूचना दि जाए स्पष्ट करा जाऊ नहीं। गत थर भी से घटना घटला कौन लोक मैंने जापारे घटना कौन घटी कहीं भी स्पष्ट करूना किंतु ये शब्द जो बारंबार होती लोकों भितर निश्चित भाव एक प्रकार भ्रमरे पड़ते लोक मैंने शब्द कौटू आसूची कहीं आसूची कौन बार बार एभली घटना घटुची तेणुक लोकों भितर निश्चित भयभीत है परिस्थिति उपजुची। अंपटे जदि कहवा लोक मैंने घर भितर जो मैंने थे महिला मैंने बाहर को पलि आसते जेहेतु शब्दर परिमाण एत भयंकर थिला जे थरी उठला भली एक प्रकार परिस्थिति देखा मिलता। लोकों भितर नहीं आलोचना होची जे बारंबार जो एभली घटना घटुची बारंबार शब्द एभली अनुभूत होची लोक मैंने अनुभव करछंती तार प्रकृत रहस्य कौन कारण कौन ए जाय केही जानी पारुना। आशुतोष कहले जेतु स्पष्ट होई पारुनी शब्द क्योंठू आसुची केमिति हेउची तेणु जितेबले कौन ए दिगरे स्पष्टीकरण करा जाउ नै कि जना पड़ू ना कारण से पूरा घटना रहस्य घरे रही जाउची। निश्चित भाव देखु बारंबार जेहेतु एभली घटना घटी केवल बालेश्वर जिला कथा नुह कि गत थर जो एभली घटना घटला बारिपदार एभली अनुभूत होता। भद्रक भद्रक पूर्व भद्रक केन्द्रापड़ा केन्दुझर जिले में एभली पूर्व घटना देखा मिली जोटि कि प्राय लोक मैंने यही बाबद जितेबाला एभली घटना घटी लोक मैंने सन्देह रोचे कारण कौन ताहा खोजी जानापी से कष्ट होची। बारंबार एभली घटना घटवा द्वारा से भीतर गोटे भय संचार होची। आई जो घटना घटी कहीं कौन स्पष्टोक्ति प्रकाश करना कि बाबद कौन सूचना दौना लोक मैंने भीतर विभिन्न भ्रम सृष्टि होची नहीं कौन स्पष्ट उत्तर पाई पारना। तेणु जितेबाला एभली घटना घटी निश्चित भाव लोकों भितर गोटे भयर वातावरण सृष्टि होता देखा मिली। ओके बहुत धन्यवाद आपको बालेश्वर रिपोर्टर आशुतोष मल्लिक जोड़ी होते फोन लाइन रे विस्तृत भाव सूचना दौले। पाखापाखि 11:35 एक भीषण शब्द द्वारा माटी किसी समय थरीगला जोटा कि आम समस्त ये कचेरी डरीगलु आम सब छिड़ा होती बहुत मात्रा डरीगलु परस्पर मुह को अनेलु और आम खोजाखोजी भी कलु काले कौटी कौन है गत किछि दिन तले यही शब्द एक होता तो आम जानी ना एक बोमा विस्फोरण है कि आपंकर गैस फाटिला कि कौन है आम जापरना किंतु अत्यंत माने अति कर्कश भाव एक कर्कश भाव एक शब्द शुणा जावर समस्ते भयभीत अच्छा समस्ते किसी समय डरिकी खोजाखोजी कले किसी जना पड़ी ना एत पर्यटन आम खबर लगाऊ सबुआड़ू कौन है एक्चुअली जाना गोटे प्रचंड शब्द है जमी आखपाखी अंचल गोटे बमिंग है भाया किंतु मु तरबरे बाहरी आसिली मो सागर कंज्यूमर कोर्टर बंधु मैंने भी आसिले कचेरी सब भिड़ भी है समस्ते एका प्रकार शब्द शुणी प्रकार शब्द
ଏ ଅଳ୍ପ କିଛି ଦିନ ପୂର୍ବେ ବ୍ୟବଧାନ ପୂର୍ବ ମଧ୍ୟ ହୋଇଥିଲା ଏମିତି ଆମେ ସମସ୍ତେ ବିସ୍ମିତ ବେଳ ଶବ୍ଦ କେଉଁଠୁ ଆସିଲା ଏଇଭଳିଆ ହୋହାଲା ଭିତରେ ଏଇଭଳିଆ ଆଶା ଆଶଙ୍କା ଭିତରେ ଆମେ ଶୁଣିଲୁ ୟା ବିଷୟରେ ତ ସଠିକ୍ କିଛି ଆମେ କହିପାରିବୁନି କିନ୍ତୁ ଶବ୍ଦ ଲଗାତାର ଭାବରେ କିଛି ଦିନ ବ୍ୟବଧାନ ଭିତରେ ହେଉଛି କିଛି ଜଣାପଡ଼ୁନି ଆଉ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ଆଉ